मिक्स शुरू। तेरे जैसा ये कॉकरोच आया था यहाँ तोता बनने के लिए। शायद तूने मेरा नाम ठीक से नहीं सुना। सान ऑडियो प्रेजेंट यशोदा मोड से। Presenting the most interesting and entertaining character. सान ऑडियो प्रेजेंट यशोदा मोड से। अरे दीवानो मुझे पहचानो कहां से आया। मौत डरती है मुझसे। मौत में इतना दम नहीं कि मेरे सामने आ सके। सान ऑडियो प्रेजेंट यशोदा मोड से। तुमने जो कहा था ना कि हम उड़ती चिड़िया का पर काट कर शांत कर देते हैं। हमारा नाम सान ऑडियो प्रेजेंट यशोदा मोड से। में कोई माई का लाल हमको चैलेंज करने वाला नहीं रहा। सान ऑडियो प्रेजेंट यशोदा मोड से।